हर हर महादेव जी सभी को। तो आज है हमारा मिनी व्लॉग का डे 146। मन को स्थिर और शांत रखने के लिए और शरीर को बलवान रखने के लिए हनुमान चालीसा बहुत ज्यादा जरूरी है। आप सभी हनुमान चालीसा का पाठ कम से कम दिन में 2 बार तो करें। सभी लोग जोरों शोरों से अपने वर्कआउट में लगे हुए हैं और मैं साइड में बैठा इनकी शक्लें देख रहा हूँ। खैर ज्यादा दिन नहीं चलने वाला। आज भी हम उस ब्राउन वाले डॉग को ढूंढने के लिए गए, पर वो वहाँ पर हमें नहीं मिला और पूछताछ करने पर पता लगा कि वहाँ के फैक्ट्री वाले उनको खाना खिलाते हैं। वहाँ से हम आगे अपने बाबा जी के पास। बाबा जी आज भी ढके हुए थे क्योंकि इन्हें रेडी होने में भी थोड़ा टाइम लगेगा। फिर हमने व्हाइट टाइगर्स की फैमिली को खाना देने के बाद इनकी मम्मी के लिए खाना अलग से रख दिया। और ये हमारे रुद्र भाई की कार जो कि यमुनानगर और हुड्डा में काफी ज्यादा फेमस है। जिम से फ्री होकर हम रुद्र भाई के साथ निकल गए एक छोटी सी राइड पर। फिर जिम से घर आते टाइम हमने काली माता मंदिर वाले बच्चों को खाना दिया। आज इनमें से किसी ने भी खाना नहीं खाया, लगता है इन सबका पेट भरा हुआ था। और घर आकर देखा तो हमारी गली के बाहर वाली एक फीमेल डॉग ने बच्चे दे रखे थे। पहले हमने अपनी गली के सभी बच्चों को खाना दिया, फिर हम गए पिछली गली वाले बच्चों को खाना डालने के लिए। इसका जख्म अभी हील नहीं हुआ तो हमने आज भी इसको दवाई लगाई। घर आकर हमने उस फीमेल डॉग के लिए बेसन का हलवा बनवाया, जो कि पुराने बुजुर्ग कहते हैं अगर कोई भी डॉग बच्चे देती है तो उसे जरूर खिलाना चाहिए। तो आज का व्लॉग हमारा यहीं पे खत्म होता है। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। अगर हमारे व्लॉग आप सबको अच्छे लगते हैं तो उन्हें लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। जय श्री राम सभी को।